हेलो अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पडियार एकेडमी के साथ मैं हूं आपका होस्ट नुमान खालिद और लुमिया 8 के ट्यूटोरियल के साथ मैं आपके साथ हाज़िर हूं। तो हमारा जो टॉपिक था वो ऑब्जेक्ट में हम काम कर रहे थे। ऑब्जेक्ट में हमारा जो टॉपिक आज का था वो था साउंड का, कि किस तरह हम किसी ऑब्जेक्ट में साउंड ऐड कर सकते हैं। तो सिंपली इसमें मैं क्लिक करता हूं तो आपके पास देखेंगे ये जो है स्पीकर का बटन, स्पीकर ही बोल सकते हैं आप इसको, ये जो है शो होना शुरू हो गया। तो मैं एक ऑब्जेक्ट यहाँ से एक दरख्त ट्रीज जो है लगा लेता हूँ ताकि आपको कुछ जो है वो बता सकूँ कि किस तरह ये साउंड्स का जो है टूल यूज़ होता है। ठीक है, यहाँ पे मैं एक दरख्त लगा लेता हूँ। ठीक है, तो यहाँ से मैं साउंड में जाता हूँ। साउंड में आप क्लिक करें तो डिफरेंट टाइप के आपके पास साउंड पड़े हुए हैं। ठीक है, ये एयरपोर्ट एक्सटीरियर जो भी चीज़ आप साउंड, जो भी चीज़ का आपने साउंड लगाना है तो वहाँ पे इस पे नाम लिखे हुए हैं भाई। जो ही आप इस पे, मैं थोड़ा साउंड अपने कंप्यूटर का ज़्यादा करता हूँ ताकि आप इसको सुन सकें। तो ये साउंड पे क्लिक करें। ये देखें, मैं दरख्त में फ़िलहाल तो मैंने दरख्त रखा है तो मैं दरख्त पे जाता हूँ तो आप देखेंगे तो ये बीज की ये साउंड था। तो ये देखें, ये चिड़ियों की आवाज़ आ रही है। तो मैं इसको ट्राई करता हूँ कि इसको अपने जो है दरख्त के ऊपर लगाऊं। तो सिंपली आप इसको क्लिक करें तो कहीं भी आप जो दरख्त पे लगाना चाह रहे हैं क्लिक कर दें। यहाँ पे मैंने इसको क्लिक कर दिया। यहाँ पे जो ही मैं क्लिक कर किया तो आप देख सकते हैं कि ये कहाँ पे किया जी जनाब सब, ये थोड़ा पीछे चला गया। तो मैं इसको ट्राई जो है ना कि मूव करता हूँ, इसको अपने दरख्त के पास जो है वो लेके आता हूँ। तो आई थिंक अभी जो है वो दरख्त के पास ही आ गया। तो इसकी मैं थोड़ी हाइट जो है इसको ऊपर कर देता हूँ। तो ठीक है, इसके अलावा इस टूल में आप देखेंगे कि ये साउंड्स प्रॉपर्टी, ये साउंड जो वॉल्यूम है आप इसका कम ज़्यादा यहाँ से कर सकते हैं। इसके अलावा जो मेन डिस्टेंस है, ये जो आपको सर्कल जो बाहर नज़र आ रहा है ये इसका मेन डिस्टेंस है। ठीक है, नहीं मेन डिस्टेंस, सॉरी मेन डिस्टेंस जो है इसका, ये जो अंदर वाला सर्कल है वो आपके पास जो है मेन डिस्टेंस है साउंड का। कि इसका मकसद क्या है, जो ही आप इस मेन इंडेक्स जो है डिस्टेंस के अंदर आप जाएंगे तो आपको साउंड आना जो है वो शुरू हो जाएगा। तो ये देखें, ये जो ही मैं ये सर्कल जो बड़ा सर्कल है, ये जो मैक्स इसका जो है वो साउंड है, जो ही मैं इसके अंदर जाऊंगा तो हल्का साउंड आएगा। जो ही मैं अपने जो मिनिमम साउंड है वो जो है इसमें जाऊंगा मिनिमम डिस्टेंस, तो साउंड बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो यूं ही मैं इस पर जाता हूँ। ये देखिए आपको साउंड जो है आई थिंक सुनाई दे रहा होगा साउंड के किस तरह इसका साउंड आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ से आप इसके जो है वो डिस्टेंस जो है आप इसका ज़्यादा जो है कम कर सकते हैं। ये देखें, तो जो ही मैंने ज़्यादा किया तो आप सुन सकते होंगे कि किस तरह इसका साउंड जो है आपको आ रहा था। जो ही आपको इसको बढ़ाएंगे, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे खड़ा हूँ तो मैं कह रहा हूँ कि इसका थोड़ा साउंड ज़्यादा हो, मैं यहाँ से सुनूँ तो आप इसका जो है ना ये बढ़ा सकते हैं। तो आप यहाँ से ये टूल्स, इसमें दो टूल्स हैं, ये वॉल्यूम कम ज़्यादा है। ठीक है, ये इसका मिनिमम जो है वो डिस्टेंस है, और जो मैक्स डिस्टेंस है कि ज़्यादा डिस्टेंस कितना होना चाहिए। कि भाई जो ही आप कोई मटेरियल यूज़ कर रहे हैं, दरख्त बना रहे हैं, तो भाई जंगल बना रहे हैं, तो उस पर अगर आपने साउंड का इफेक्ट जो है वो डालना है तो आप कुछ एरिया सेलेक्ट कर देते हैं कि भाई हाँ, जो ही मेरा कैमरा इस एरिया में आए तो ये चीज़ का साउंड जो है वो काम करे। तो जो ही आप उस एरिया में पहुंचेंगे तो आपको वो साउंड जो है सुनाई देगा, अदरवाइज वो साउंड आपको सुनाई नहीं देगा। तो ये दो टूल्स थे, आप इनको यूज़ कर सकते हैं ये साउंड्स वगैरह ऐड करने में। ठीक है, इसमें बाकी डिफरेंट टाइप्स के टूल्स हैं, बाकी ये पीपल्स के साउंड है। ठीक है, ये सारे साउंड ही हैं। ये साउंड आप कोई भी साउंड जो आपको चाहिए आप उसको यूज़ कर सकते हैं, इसमें कुछ और नहीं है। तो मैंने सिंपली आपको एक जो है वो साउंड लगा के बता दिया किस तरह ये काम करता है। बाकी ये आप खुद ट्राई करें भाई कौन सा साउंड मुझे चाहिए और किस तरह मैं इसको लगाना चाहता हूँ, कहाँ से मैं इसकी डिस्टेंस ज़्यादा कम जो है कहाँ
करना चाहता हूँ तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ठीक है जी, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट ट्यूटोरियल में हाज़िर होंगे। उम्मीद है कि आपको ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर कोई मुश्किल हो तो फिर भी आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।